हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ट्रेडिंग की जय। ट्रेडिंग की जय में आपका स्वागत है। और आज हम बात करेंगे ज़ेरोधा काइट ऐप और वेब एप्लीकेशन की। तो चलिए शुरुआत करते हैं। उम्मीद है कि आप स्टॉप लॉस को सीख गए। यहाँ से जाके मैं कैंसिल कर देता हूँ सारे ऑर्डर्स। तो देखिए एग्जीक्यूटेड ऑर्डर्स बोल के आ रहा है। जब ओपन ऑर्डर्स था इसे अभी हम इसे बाय करते हैं, मार्केट पे बाय प्लेस कर देते हैं। ये ओपन ऑर्डर्स में आ गया, ये ऑर्डर एग्जीक्यूट हो गया, इसमें एग्जीक्यूट बोल के आ गया। यहाँ पे से आप और इसे बाय करना है, सेल करना है, रिपीट ऑर्डर करना है, मतलब वही ऑर्डर आपको वापस से रिपीट करना है, तो आप उसे इस टाइप से प्लेस कर सकते हैं। या फिर आपको इसमें से मार्केट डेप्थ देखना है, यहाँ पे कि कितने बायर्स है, कितने सेलर्स है, ये मार्केट डेप्थ पे देख सकते हैं आप। ओपन प्राइस, हाई प्राइस, लो प्राइस, वॉल्यूम कितना है, लास्ट ट्रेडेड क्वांटिटी कितना है, लास्ट ट्रेडेड टाइम कितना है, एलटीटी लास्ट ट्रेडेड टाइम, अपर सर्किट, लोअर सर्किट, ये सारी चीजें आप यहाँ से देख सकते हैं। अभी नेक्स्ट हम देखेंगे ऑर्डर प्लेसिंग, तो आपको आ गया। यहाँ पे क्या ऑप्शंस होते हैं, और ये एक्चुअली आपको 20 ट्रेड्स तक आपको इसका डेप्थ बताता है। जैसे देखो 20 बायर्स साइड, कितने लोग ने बिड लगाई है, बायर्स कितने इसके 20 प्राइसेस का अपने को डेटा देता है ये। और ये ऑफर्स नेक्स्ट 20 कितने पे बाय करना चाहते हैं, सेल करना चाहते हैं, वो यहाँ पे इस साइड पर आते हैं। अभी मार्केट क्लोज है इसलिए वैल्यू यहाँ पे नहीं आ रहे। ठीक है, और इसमें जाके आप चार्ट्स में देख सकते हैं। स्टडीज में से जाके आप चीजों को सिलेक्ट भी कर सकते। अभी सपोज आपको मूविंग एवरेज लगाना है, तो यहाँ से मूविंग एवरेज में गए, मूविंग एवरेज ये सिलेक्ट किया। अभी आपको मूविंग एवरेज का फील्ड डिसाइड करना है, क्लोज पे चाहिए, हाई पे चाहिए, जो भी आपको जैसे भी सिलेक्ट करना है, उसका कलर भी सिलेक्ट कर सकते हैं। इसका पीरियड ले सकते हैं हम, 20 ले लेंगे। सिंपल रखना है, एक्सपोनेंशियल, हल, जो भी आपको रखना है आप यहाँ से सिलेक्ट करके प्लेस कर सकते हैं। जैसे देखिए मूविंग एवरेज लग गया। ये देखिए मूविंग एवरेज लग गया। और फिर इसमें से आप जाके आप, आप अपनी स्टडीज को सेव भी कर सकते हैं। आप इसमें 1 मिनट का चार्ट भी देख सकते हैं, 4 मिनट्स, 5 मिनट्स, 1 डे, 1 मंथ, 1 वीक, आप जितना चाहे आप उतना देख सकते हैं। देखिए 2017 से आप काफी पुराना डेटा भी यहाँ पे टेस्ट कर सकते हैं। तो ये आपका चार्ट हो गया। अगर आपको इसका डिस्प्ले चेंज करना है, बार चार्ट चाहिए, कैंडल नहीं चाहिए, बार चार्ट आ गया। आप अगर इसमें से माउंटेन चाहते हैं, माउंटेन टाइप आ गया। है कि नाशी चाहिए, नाशी आ गया। वॉल्यूम कैंडल चाहिए, वॉल्यूम कैंडल्स आपको देखने के लिए मिल रही है। लाइन ब्रेक चाहिए, लाइन ब्रेक आपको देखने के लिए मिल गया। मल्टीपल चार्ट्स, एक टाइम पे 2 चार्ट ओपन करना है, एक टाइम पे हम 2 चार्ट ओपन कर सकते हैं। बता देता हूँ आपको किस टाइप से करते हैं। 2 चार्ट मेरे को, एक चाहिए मारुति, दूसरा चाहिए निफ्टी 50 का चाहिए मेरे को। निफ्टी 50 मैंने यहाँ से सिलेक्ट कर दिया। एट अ टाइम 2 चार्ट अपन ओपन कर सकते हैं। यहाँ से फिर आपको अगर इसका 5-10 मिनट्स देखना है तो आप 10 मिनट्स देख सकते हैं। इसमें कुछ स्टडीज लगानी है, सपोज मैं इसमें लगा देता हूँ आर एस आई लगा दिया मैंने यहाँ पे, डन। ये आर एस आई लगा दिया। इस टाइप से हम स्टडी सिलेक्ट कर सकते हैं और चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं।
तो चलिए ये पार्ट हो गया। ऑर्डर्स का प्लेसमेंट बता दिया, पोजीशंस बता दिया। फंड्स, आप फंड्स में जाके बस आपको ऐड फंड्स क्लिक करना होता है, ऐड फंड्स, विथड्रॉ फंड्स, और आपके फंड्स ऐड हो जाते हैं या विथड्रॉ हो जाते हैं। ठीक है। अभी आप आपके इसमें और एक फीचर होता है, फंडामेंटल्स। यहाँ पे हम स्टॉक्स के फंडामेंटल्स जान सकते हैं, लाइक स्टॉक्स की पोजीशंस क्या है, 1 मंथ का क्या रिटर्न मिला है, 1 ईयर का क्या रिटर्न दिया है स्टॉक ने, बीटा वैल्यू कितना है, मार्केट कैप कितना है, 52 वीक हाई, 52 वीक लो, पीई रेशियो कितना है, सेक्टर का पीई कितना है, पर्टिकुलर स्टॉक के कंपनी का कितना है। इन सारी चीज़ों हमें इसमें देखने मिलेंगी। और इवेंट्स में जाके हमें ये देखने मिलता है कि अपकमिंग इवेंट्स क्या है। देखिए इसका एक्स डेट है 13 अगस्त, डिविडेंड की डेट है, और 60 रुपए पर शेयर डिविडेंड ऑफर कर रहा है मारुति। ये आपको इवेंट में देखने मिलेगा। न्यूज में आपको इस स्टॉक से रिलेटेड जो भी न्यूज है वो आपको देखने के लिए मिलती है। ठीक है। और आपको इसकी डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप इसी डिटेल इन्फो में जाकर क्लिक करके आप इसको देख सकते हैं। और जैसे यहाँ पे इवेंट लिख कर आया है, तो अगर आपको देखना है कि इसमें क्या इवेंट है तो आप यहाँ पे जा सकते हैं, फंडामेंटल्स में जाके इवेंट्स में देख सकते हैं। मैन्युफैक्चरिंग इन्फ्लेशन का डेटा आने वाला है 15 जून को। ये सारी चीज़ें आपको इवेंट्स के थ्रू ही नोटिफाई करता है। और टेक्निकल्स में अगर आप जाते हैं तो आपको पूरा इसका समरी मिलती है कि कितने इंडिकेटर्स आपको बेयरिश बता रहे हैं मार्केट गिरेगा, सॉरी ये स्टॉक पर्टिकुलर ये स्क्रिप्ट गिरेगी। कितने इंडिकेटर्स बता रहे हैं कि न्यूट्रल रहेगा, 11 इंडिकेटर्स बता रहे हैं कि बुलिश रहेगा, बढ़ेगा। ये 1 मिनट के टाइम फ्रेम पे देख सकते हैं हम, 3 मिनट के देख सकते हैं, 5 मिनट, आवरली, 30 मिनट्स, और डे के इस पे। इसके अलावा टेक्निकल्स भी हम देख सकते हैं कि हम ऑसिलेटर्स क्या बोल रहे हैं, मूविंग एवरेज क्या बोल रहे हैं। इन सारी चीज़ों को हम यहाँ पे देख सकते हैं। स्ट्रैटेजीज क्या है, डेमा शॉर्ट वगैरह, मोमेंटम, ये सारी स्ट्रैटेजीज हम यहाँ पे देख सकते हैं और अपनी स्ट्रैटेजी लगा भी सकते हैं। स्कैनर्स भी हम देख सकते हैं। तो ये एक फीचर भी बहुत बेस्ट है। इन सारे पे हम एक एक कभी डिटेल रिव्यू लेंगे। आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं कि आपको किस सेगमेंट पे वगैरह रिव्यू चाहिए, सो दैट मैं आपको अपकमिंग वीडियोस में बता सकता हूँ। स्टॉक रिपोर्ट, स्टॉक की रिपोर्ट्स हम पूरी देख सकते हैं। और फिर सेट अलर्ट, अगर वो कोई अपने प्राइस पे आता है, अगर सपोज 5300 आता है, लाइक सपोज आपको ये बाय करना है लॉन्ग टर्म के लिए 5000 4000 पे, तो जैसे ही 4000 आएगा प्राइस तो आपको नोटिफिकेशन मिलना चाहिए, आपको मैसेज के थ्रू अलर्ट आना चाहिए। तो आप सेट अलर्ट्स में जाके आप उसको सेट कर सकते हैं कि 4000 के प्राइस पे आ जाएगा तो अपने को अलर्ट करे। या फिर स्टॉक्स रिपोर्ट में आप जाके देख सकते हैं कंपनी के बारे में कि क्या उसका रिपोर्ट है, उसका ग्रोथ कितना है, उसके फाइनेंशियल रेशियोज क्या है, फिगर्स क्या है, सारी चीजें आपको स्टॉक रिपोर्ट में जाके देखने के लिए मिल सकती है। तो ये था इसके और कुछ फीचर्स के बारे में। प्रोफाइल सेक्शंस को सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे ना, इस आपका यहाँ पे क्लाइंट आईडी होगा, उस पर क्लिक करेंगे तो आपको माय प्रोफाइल दिखेगा, कंसोल दिखेगा। कंसोल में आप आपका पूरा ट्रेडिंग हिस्ट्री क्या रिकॉर्ड्स है, आपके बाइंग कितने पे किए थे, आपके पूरे आपको रिकॉर्ड्स कंसोल में मिल जाएंगे। और आपको कितनी होल्डिंग है, क्या है, आपका पूरा बैकएंड का जो भी चीजें होती है वो आपको पास्ट में जो की हुई है और जो भी आप होल्ड कर रहे हो वगैरह, वो सारी चीजें आपको कंसोल में देखने के लिए मिलेगी। कॉइन में ये है, यहाँ पे आप जाके म्यूचुअल फंड्स बाय कर सकते हैं। जेरोधा का बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है कॉइन, ये यहाँ से आप जाके म्यूचुअल फंड्स में बाइंग कर सकते हैं। आपको ऑलमोस्ट सारे टाइप्स के म्यूचुअल फंड्स, एक्सा लाइफ इंश्योरेंस, LIC के म्यूचुअल फंड्स, HDFC के म्यूचुअल फंड्स, बजाज के म्यूचुअल फंड्स, सारे म्यूचुअल फंड्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे। वार्सिटी में आपको एजुकेशन प्लेटफॉर्म है, यहाँ से आपको सारी चीजें पढ़ने के लिए मिलेंगी। बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है, आप यहाँ से भी जाके सीख सकते हैं मार्केट के बारे में। अगर आपको टाइट का टूर करना, मतलब ये ऐप का टूर लेना है, तो आप इसको प्रेस करके इसी से बता रहे हैं। देखो मार्केट वॉच है, ये
स्टॉक सर्च बार है, यहाँ पे हम कुछ भी सर्च कर सकते हैं, स्टॉक स्क्रिप्ट्स वगैरह। ये मार्केट वॉच की सेटिंग है, यहाँ से हमने सेटिंग के बारे में भी देख लिया। इसके बाद मल्टीपल व्यूज है, यहाँ पे हम 5 मार्केट वॉच लिस्ट रख सकते हैं और हर एक लिस्ट में हम 50 स्टॉक्स तक ऐड कर सकते हैं, 50 स्क्रिप्ट ऐड कर सकते हैं। बाय सेल वगैरह हम यहाँ से कर सकते हैं। ये इतना टूल था इसका। कीबोर्ड के शॉर्टकट्स, अगर हम डैशबोर्ड पे जाना चाहते हैं तो ए प्रेस करके ये शॉर्टकट्स पे कर सकते हैं। हम इन शॉर्टकट्स को एडिट भी कर सकते हैं। हम इन शॉर्टकट्स को ऑर्डर्स, ओ प्रेस करूंगा तो ऑर्डर्स में चला जाऊंगा मैं, जैसे अभी ओ प्रेस किया मैंने, ऑर्डर्स में चला गया। अगर मैं बी प्रेस करूंगा, बी बाय, मैं टाटा स्टील पे मैं प्लेस्ड है इसलिए बाय। ऑर्डर विंडो देखो, अभी ऑर्डर विंडो पे मेरे को बता रहा है वो टॉगल बिटवीन सेल एंड बाय ऑर्डर, यहाँ से अपन बाय और सेल ऑर्डर चेंज कर सकते हैं। एडवांस ऑप्शंस, जैसे हमने देखा था रेगुलर ऑर्डर, बी ऑर्डर, सी ऑर्डर, ठीक है। इसके अलावा ये सारी चीजें अब हमने देख ली है। उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो ट्यूटोरियल से बेनिफिट होगा, सारे आपके क्वेरीज क्लियर हो गए। और एक मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे भूल गया, आपको बता देता हूँ। ज़ेरोधा ने बहुत बेस्ट फीचर लॉन्च किया है जो है मार्जिन। ज़ेरोधा आपको पता होगा कि इंट्राडे में 10 टाइम्स या उसके ऊपर भी मार्जिन प्रोवाइड करता है, मिनिमम 3 टाइम्स करता है और मैक्सिमम 10 टाइम्स करता है। तो मार्जिन और लीवरेज क्या होता है? मार्जिन ये होता है कि अगर आपके अकाउंट में सपोज 1000 रुपए है, तो आप 1000 रुपए से ज़ेरोधा अगर 10 टाइम्स मार्जिन दे रहा है तो आप 10,000 रुपए की परचेसिंग कर सकते हैं। सपोज अगर आपके पास एक 1000 रुपए है तो आप इसके कितने शेयर्स बाय कर सकते हो आपको पता चलेगा एमआईएस में। देखिए एमआईएस लेता हूं ना तो मेरे को 732 मतलब 5,500 का शेयर मैं केवल 730 रुपए में बाय कर सकता हूँ। तो आपको अंदाजा लगता है अगर आप 10 क्वांटिटी ले रहे हैं तो आपको अकाउंट में कितना मनी चाहिए, या फिर आपके अकाउंट में कितना मनी चाहिए, या फिर आपके अकाउंट से ऑलरेडी मनी है तो कितना मनी इसके लिए यूज हो जाएगा, यूटिलाइज हो जाएगा। तो अगर आप 10 क्वांटिटी खरीदते हैं तो लगभग 7,500 रुपए यूटिलाइज हो रहे हैं आपके। और भी हम चीजें देखेंगे, जैसे HDFC बैंक मेरे को बाय करना है, ठीक है। 9,880 9,882 के आसपास चल रहा है, मेरे को अगर बाय करना है तो ये 87 रुपीज में, 950 पे अगर मेरे को बाय करना है तो सिर्फ 87 रुपीज में मेरे को मिल रहा है। 9,060 पे अगर मेरे को बाय करना है एक क्वांटिटी इसकी, सिर्फ 88 रुपीज में मेरे को मिल रही है। तो देखिए अगर मेरे को इसके 10 क्वांटिटी बाय करना है तो मेरे को सिर्फ 850 रुपये, मतलब 850 में मैं इसकी 10,000 के स्टॉक मैं सिर्फ 885 रुपये में बाय कर पाऊंगा। तो ये बहुत अच्छा फीचर्स है। और अगर मैं इसको बीओ या सीओ में लेता हूँ तो ये और कम हो जाएगा। देखिए सिर्फ 550 रुपये से कम में मैं बाय कर सक रहा हूँ। रेगुलर में मैं जिसे 800 में बाय कर सकता हूँ, इसे ब्रैकेट ऑर्डर में मैं 530 में बाय कर सकता हूँ। कितनी कमाल की चीज है और इससे हम कैसे अर्न करेंगे ये मेरे नेक्स्ट वीडियो में आपको देखने मिलेगा। उम्मीद करता हूँ ये आपको ट्यूटोरियल अच्छा लगा है। तो आप प्लीज मेरे इस चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। और मैं अभी इनिशियल स्टेज है इसलिए मैं आपको बेसिक बताया, अभी आने वाले टिप्स ट्रिक्स सारी चीजें मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो प्लीज मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि जो भी अपडेट्स है आपको लेटेस्ट में अपडेट्स मिलती रहे। थैंक यू सो मच।